علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه أما بعد. كلم موسى بكلامه الذي هو صفة ذاته لا خلق من خلقه وتجلى للجبل فصار تكا من جلاله وأن القرآن كلام الله ليس بمخلوق فيبيد ولا صفة لمخلوق فينفد والإيمان بالقدر خيره وشره حلوه ومره وكل ذلك قد قدره الله ربنا ومقادير الأمور بيده ومصدرها عن قضائه علم كل شيء قبل كونه فجرى على قدره لا يكون من عباده قول ولا عمل إلا وقد قضاه وسبق علمه به ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير يضل من يشاء فيقدره بعدله ويهدي من يشاء فيوفقه بفضله فكل ميسر بتيسيره إلى ما سبق من علمه وقدره من شقي وسعيد تعالى الله أن يكون في ملكه ما لا يريد أن يكون لأحد عنه غنى خالق لكل شيء ألا هو رب العباد ورب أعمالهم والمقدر لحركاتهم وآجالهم بلي فسيح بليغ عبارت ابھی آپ کے سامنے ابن ابی زید القراوانی الفقیر المالکی کی پڑھی گئی. آج کے درس کا عنوان ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت صفت کلام. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت ذاتی ازلی اور ابدی صفتوں میں سے ایک صفت ہے کلام، جو صفت ذاتی بھی ہے اور صفت فعلی بھی. اللہ ازل سے ہے، ابد تک رہے گا، اس کی کوئی ابتدا نہیں، کوئی انتہا نہیں. لہذا جس طریقہ سے اس کی ذات ازل سے ہے، اسی طریقہ سے اس کی صفات بھی ازلی اور ابدی. ٹھیک ہے، تو وہ متکلم من الازل، ازل سے ہی گفتگو کرنے والا ہے. ویتکلم الى ما لا نہایت لہ، اور گفتگو کرتا رہے گا اس وقت تک جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، یعنی ازل سے لے کر کے ابد تک، جس کے کلام کی کوئی ابتدا نہیں اور جس کے کلام کی کوئی انتہا نہیں. جیسے اس کی ذات ازل سے لے کر ابد تک ہے، وہی اول ہے، وہی آخر ہے، لیس قبلہ شیء ولیس بعدہ شیء، تو اسی طریقہ سے کلام کرنا یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت ازلی ہے. ازل سے گفتگو کر رہا ہے اور ابد تک گفتگو کرے گا، تو اس حیثیت سے کہ یہ صفت ازلی ہے، اللہ کی ذات کے ساتھ لگی ہوئی ہے، اس لیے کلام کرنا یہ صفت ذاتیہ ہے. نقطے کی بات ہے، عقیدے کی بات ہے، اسے غور سے سمجھ. اور یہ صفت فعلیہ بھی، جب جب اللہ تعالیٰ کلام کرنے کا ارادہ کرتا ہے، جو کلام چاہتا ہے کرتا ہے، تو اس طریقہ سے وہ تجدد ہے اس کے اندر. جب بات کرنا چاہتا ہے تو بات کرتا ہے، تو اس طریقہ سے وقوع کے اعتبار سے وہ نئے نئے سرے سے کلام ہوتا رہتا ہے. اسی کو کہتے ہیں قدیم، قدیم النوع حادث الاحاد، اپنی نوعیت کے اعتبار سے وہ قدیم ہے، لیکن جب جب کلام فرماتا ہے اس کے اعتبار سے وہ نیا ہے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام کیا جبل طور پر نبوت دینے کے وقت، اور پھر اس کے بعد جب حضرت موسیٰ توریت دینے کے لیے گئے، اور اسی طریقہ سے اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کلام کیا لیلۃ المعراج میں، اور اسی طریقہ سے اللہ رب العالمین کلام کرے گا مومنین سے جنت میں. تو جب گفتگو کرے گا اس کے اعتبار سے وہ حدیث ہے، سمجھا؟ تو اس کو کہتے ہیں فعل. جیسے اللہ تعالیٰ کا فعل ہمیشہ ہوتا رہتا ہے، جب کس چیز کا چاہتا ہے فیصلہ کرتا ہے، آرڈر کرتا ہے، وہ چیز ہوتی ہے، تو اس اعتبار سے کلام بھی جب چاہتا ہے فرماتا ہے. تو اس لیے یہ کلام اللہ تعالیٰ کی صفت ازلی بھی ہے، صفت
जाती भी है और सिफत फेली भी है, उसके जात के साथ लगी हुई है, तो वो अजली हुई, जाती हुई, और जब चाहता है बोलता है, इस एतबार से वो फेली भी हुई। तो कल्लमा मूसा बिकलामिही अल्लज़ी हुवा सिफ़तु ज़ातिही, ये देखिए ये कलाम अल्लाह ताला की सिफत ज़ाती, लेकिन मैंने कहा ना कि वो सिफत फेली भी है। जब कलाम करता है, ये तकल्लम कलाम करता है, ये उसका फेल है, तो जब चाहता है कलाम करता है, इस एतबार से ये अज़ली भी है, क़दीमुन नौ है, हादिसुल आहाद, समझा, ज़ाती भी है, जैसा कि इन्होंने कहा हो सिफत ज़ाती, कलाम अल्लाह ताला की सिफत ज़ाती है, और वो सिफत फेली भी, जब चाहता है कलाम करता है। ला खल्क़ मिन खल्क़ी, ये कलाम अल्लाह ताला का मखलूक नहीं है, क्योंकि मखलूक को तो ज़वाल है, कलाम अल्लाह की सिफत है, जिस तरीके से अल्लाह आदम से लेकर अबद तक है, उसी तरीके से उसकी तमाम सिफात भी अज़ली और अबदी, इसी ये मखलूक नहीं। जैसा कि गुबड़ा फिरकों का अकीदा है कि अल्लाह जब कलाम करता है तो अपने कलाम को पैदा करता है, समझा, अल्लाह जब कलाम करता है तो उसके कलाम में हर्फ होता है, सौत होता है, इसको सुनते हैं। आखिर हजरत मूसा अलैहि सलाम ने सुना कैसे, अगर आवाज नहीं होती, हर्फ नहीं होता तो कैसे सुनते। अल्लाह ताला जब वही फरमाता है तो कलाम करता है, इब्न अमी अलैहि सलाम सुनते हैं अल्लाह का कलाम, जो हर्फ और सौत पर मबनी होता है उसको लेकर के फरिश्ते जहां आना होता है वहां आते हैं। तो अल्लाह का कलाम में हर्फ भी है और सौत भी है, ऐसा नहीं है कि वो ذاتی नफसी सिफत है कि उसको ताबीर नहीं किया जा सकता अल्फाज के जरिए, नहीं, अल्लाह ताला अपने कलाम को और अपने लफ्ज के जरिए ताबीर करता है, जाहिर करता है। तो किसी ने कहा कि ये एक मानवी शय है जो अल्लाह के जात के साथ लगी हुई है, नहीं, ये मानवी शय नहीं, ये जाहिरी शय है, जब अल्लाह कलाम करता है तो उसके लफ्ज भी होता है, हर्फ भी होता है, सौत भी होता है, आवाज भी, समझेगा, अल्लाह ताला के कलाम में हर्फ भी है और सौत भी है, आवाज सुनाई पड़ती और हर्फ है, जिससे जिस जुबान पे गुफ्तगू करे, तमाम जुबानें तो अल्लाह की पैदा करते। तो कहा कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया, वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, अल्लाह ने कलाम किया मूसा से तकलीमा, तकलीमा मफूल मुतलक है, यानी यकीनी कलाम किया, शक को दूर करने के लिए तकलीमा लाए मस्तक, ताकि अल्लाह ताला का कलाम करना यकीनी हो जाए। जो लोग कलाम की नफी करते हैं वो उलट देते हैं, वकल्लमल्लाहा मूसा तकलीमा, अल्लाह से मूसा ने बात की, अल्लाह ने नहीं बात की, मूसा ने बात की। तो कुरान ने एक दूसरी जगह कहा वकल्लमहु रब्बुहु, यहां बातिल हो गई उनकी तावील, वकल्लमहु रब्बुहु, अल्लाह ने उनके रब ने उनसे बात की, आप समझ गए, तो रब ताला फाइल है, कलाम करने वाला अल्लाह, कल्लमल्लाह, तो कल्लमल्लाह हो, कल्लमल्लाह हो, हाँ नहीं, कल्लमल्लाह हो, मूसा, मूसा मफूल, कलाम करने वाला फाइल अल्लाह, अल्लाह ने पुस्तक की, वो कल्लमल्लाह हो, मूसा तकलीम, अगर कोई कहे नहीं वो कल्लमल्लाह, सही का गलत, अल्लाह ने कलाम किया, जैसा कि दूसरे मकाम पर अल्लाह ने फरमाया वकल्लमहु रब्बुहु, उनसे कलाम किया उनके रब ने, तो साफ है। वतजल्ला लिल्जबल, अतः हजरत ये कब कलाम किया, जब तो आ रहे थे मिस्र से, तो गब्बुओं से मिली तो तूर पर गुफ्तगू की, दूसरे यहां जब तूर पर के किताब लेने के लिए, वलम्मा जा मूसा लिमीकातिना वकल्लमहु रब्बुहु, सूरह आराफ के अंदर, وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ, جب موسیٰ ہمارے وقت مقررہ پر آئے طور پر تاکہ ہم ان کو کتاب دیں توریت دیں, تو رب تعالیٰ نے ان سے گفتگو کی, وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ, یہاں کوئی تعویل نہیں چلے گی, سمجھا, کیونکہ رب آگے فاعل ہوگا, ہو جو اس میں لگی ہوئی ہے وہ مفعول کی ضمیر ہے, ان سے بات کیا فاعل آگے ہے رب, ہاں وہاں تو چالا کی چل رہی, وَكَلَّمَ اللَّهُ وَكَلَّمَ اللَّهَ کر دیا, मूसा को फाइल कर दिया, लेकिन वो चालाकी यहां नहीं चलेगी, इसलिए कल्लमहु रब्बुहु में हर हाल में हु जो है कल्लमहु में वो ज़मीर मफ़ऊल है, उनसे बात किया किसने, रब्बुहु, उनके रब ने, तो कलाम करने वाला मुतकल्लिम कौन हुआ, अल्लाह।
तो जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया तो मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में शौक पैदा हुआ कि उस मुतकल्लिम को जो हमसे कलाम कर रहा है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको जरा देखे अपनी निगाह से। तो इस ख्वाहिश का उन्होंने इजहार किया, रब यरनी अंजुर इलैक, अल्लाह मुझे दिखा अपने आप को, मैं देखना चाहता। तो अल्लाह ताला ने कहा काला लन तरानी, हरगिज तू मुझे नहीं देख सकेगा, ये तुम्हारे बस में नहीं है, तुम्हारी आंखों को वो कुव्वत नहीं है, वो ताकत नहीं है, आंखों में वो रोशनी नहीं। वलाकिन अगर जिद ही है, इसरार ही है, तो अल्लाह ने फरमाया वलाकिन उन्ज़ुर इलल जबल, बाहर की तरफ देखो, उस पर हम अपनी तजल्ली जाहिर करते हैं, अपने चेहरे को खोलते हैं उसकी तरफ, चेहरे की रोशनी उसमें डालते हैं, जलवा दिखाते हैं अपना, पहला शख्स जो बेगर देखे हुए ईमान है। तो अल्लाह ताला को कोई आंखों से देख नहीं सकता, अल्लाह पर हम ईमान लाते हैं उसकी कुदरत को देखकर, उसकी सिफात को देखकर, उसकी मखलूकात को देखकर। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन कयामत के दिन अपना दीदार नसीब फरमाएगा बंदों से, जन्नतियों से अपना कलाम करेगा, जो जन्नतियों पर अल्लाह की सबसे बड़ी इनायत और मेहरबानी होगी, और अल्लाह ताला इन आंखों में वो कुव्वत उस वक्त अता फरमाएगा। अल्लाह ताला हम सबको अपना दीदार नसीब फरमाए, अपना कलाम नसीब फरमाए। कोई भी रब ताला को नहीं देख सकता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी लैलतुल मेराज में अपने रब को नहीं देखा, कहा या रसूल अल्लाह आपने अपने रब को देखा, कहा हो वनूर अन्ना अरा, वो नूर है, मैं उसको कैसे इन आंखों से देख सकता हूं। और आपने फरमाया लैयरा अहदुर रब्बहु हत्ता यमूत, कोई भी अपने रब को कभी नहीं देख सकता जब तक कि वो मरे नहीं, मरने के बाद ही जन्नत में अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीदार नसीब। उसके बाद फरमाते हैं वअन्नल कुरआन कलामुल्लाहि लैस बिमखलूकिन फयबीद वला सिफतिन लिमखलूकिन फयरफत, अल्लाह का कलाम कुरआन, अल्लाह का कलाम कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, इंजील अल्लाह का कलाम है, तौरात अल्लाह का कलाम है, ज़बूर अल्लाह का कलाम है, जितनी आसमानी किताबें हैं वो सब अल्लाह का कलाम है, ये मखलूक नहीं है जो खत्म हो जाए जी, ये मखलूक की सिफत नहीं है जो मखलूक के साथ खत्म हो जाए, और ये मखलूक नहीं है जो फना के घाट उतर जाए, ये अल्लाह का कलाम है, हमेशा बाकी रहेगा, कभी इसको बना नहीं है, और अल्लाह के कलाम की कोई इंतहा नहीं, कोई इंतहा नहीं जी। अल्लाह ताला ने फरमाया कुल्लु कानल बहरु निदादल लिकलिमात रब्बी, कुल्लु कानल बहरु निदादल लिकलिमात रब्बी, मेरे रब के कलिमात को गिनने के लिए अगर समंदर को रोशनाई बना दिया जाए, मा नफिदत कलिमातुल्लाह, तो अल्लाह के कलिमात खत्म ना हो। और सूरह लुक्मान में अल्लाह ने कहा कि समंदर को रोशनाई बना लो, और सातों समंदर, सातों ओशियंस को, जो दुनिया के सात महासागर है, ओशियंस, उनको समंदर बना दो, एक समंदर नहीं कई समंदर, सातों समंदर, सब आता आप हो, और जितने दुनिया में दरख्त है सबको कलम बना लो, तो सारे कलम टूट जाए, खत्म हो जाए, और समंदर की, सारी समंदरों की रोशनाई खत्म हो जाए, लेकिन अल्लाह की कलेमात न लिखे जा सके, क्योंकि वो अजल से लेकर अबद तक है, और कलाम फरमा रहा है। हम इंसानों के कलाम महदूद है, महसूर है, हमारी जिंदगी महसूर है, अगर अगर कोई आदमी जिंदगी में काउंटिंग कर ले, कोई मशीन लगाए अपने साथ जो उसकी हर वक्त की गुफ्तगू को काउंट करे, तो मरते के वक्त अगर उसको एक क्लिक दबाइएगा तो मालूम होगा कि इसने कितना लाख कितना करोड़ मरतबा गुफ्तगू किया है, वो काउंट हो जाएगा। जैसे मशीन है ना, वोटिंग मशीन, सब डालते हैं, एक दफा क्लिक किया आगे आके हम इसे कितनी वोटिंग पड़ी है, तो ऐसी ऐसी मशीनें हैं जो हमारी जिंदगी भर की बातों को काउंट कर ले कि हमने कितनी मरतबा गुफ्तगू की है और कितने हरूफ अदा किए हैं, बल्कि हर हर्फ अलिफ कितनी मरतबा इस्तेमाल किया है, बा और लाम और ता कितनी मरतबा इस्तेमाल किया है, सबको काउंट हो जाएगा।
कर लिया जाएगा, लेकिन अल्लाह के कलाम को दुनिया की कोई मशीन नहीं कर सकती, सातों समंदर की रोशनाई भी उसको लिख नहीं सकती, रोशनाई खुश्क हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, लेकिन अल्लाह के कलिमात खत्म नहीं होंगे। सुभान अल्लाह। चलिए सर, ये तो कलाम के ताल्लुक से गुफ्तगू आ गई, उसके बाद दूसरी गुफ्तगू कर रहे हैं, वल ईमान बिल क़द्र खैर ही व शर ही हुल्म ही व हुर्र ही। इसी तरीका से हमारे अकीदे का लाजमी जुज है, जिस पर हमारा दिल मुतमईन है और जबान से हम इकरार करते हैं कि तकदीर पर हम ईमान रखते हैं। तकदीर ये एक भेद है और इसका ताल्लुक इल्म गैब से, ये अल्लाह के भेदों में से एक भेद, इस पर हम ईमान लाते हैं। तकदीर के भले पर ईमान लाते हैं, बुरे पर ईमान लाते हैं, जिंदगी में जो अच्छाई पेश आती है, जो बुराई और खराबी और नुकसान पेश आता है उस पर, जो चीज मीठी होती है, जो चीज कड़वी होती है, जो रग़बत की होती है, जो नापसंदीदा होती है, जो कुछ भी होता है, उस सब के ऊपर ईमान लाते हैं और कहते हैं कि वो सब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकद्दर किया है। इसकी भी मुकद्दर में हो, वो सब सब कुछ है, तमाम हरकात और सकरात सब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकद्दर किया हुआ है। तो ईमान बिल क़द्र, ये ईमान का एक अहम जुज है। जैसा कि आप जानते हैं, हजरत जिब्रील अमीन की हदीस के नाम से जो हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हों से हदीस मरवी है, मुस्लिम शरीफ के अंदर किताबुल ईमान की पहली रवायत है, हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह की तरफ से जो हदीस जिब्रील के नाम से मशहूर है, उसमें पूछा गया मन ईमान, ईमान क्या है? तो नबी ने फरमाया, तुमने बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि واليوم الاخر وان تؤمن بالقدر خيره وان تؤمن بالقدر خيره وشر تقدير بڑی بات اور جب تک کوئی تقدیر پر ایمان نہ لائے اس کا کوئی عمل قبول نہیں ہے عبداللہ بن عمر نے یہ حدیث سنائی تھی ان دو آدمیوں کو جنہوں نے حج کے موقع پر یا عمرے کے موقع پر آپ سے سوال کیا عبداللہ بن حمید اور عبدالرحمن بن حمیلی اور ایک ابن حمید تھے आके बसरा में माबद अल जोहनी नाम का इराक में शख्स पैदा हुआ है जो तकदीर का इंकार करता है, कहता तकदीर में शरीफ पहले से कुछ लिखा हुआ नहीं, जब हम कोई काम करते हैं तो समझ में आता है कि हाँ ये मामला हुआ, पहले से कोई चीज लिखी हुई नहीं, मामला यकायक पैदा होता है, जब कोई काम होता है तो होता है, इससे पहले कुछ लिखा हुआ नहीं। अल्लाह, ऐसी बात है, तुम अगर उनसे मिलना तो उनको कहना कि मैं उनसे बड़ी हूं और वो मुझसे बड़ी है, ऐसे लोगों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। बेजारी का इजहार किया और कहा कि वल्लज़ी अहले बिही अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह बिन उमर जिस अल्लाह की कसम खाते हैं, जिस जात की कसम खाते हैं, मुराद अल्लाह, मेरे कसम अल्लाह सुभान व तआला की, अगर उनमें से जो लोग तकदीर का इनकार करते हैं उनमें से अगर किसी को उहुद पहाड़ के बराबर भी सोना अल्लाह अता कर दे, अब वो पूरा पहाड़ अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दे, फिर भी उनका वो सदका कबूल नहीं होगा जब तक कि वो तकदीर के बड़े बुरे पर ईमान न लाए। तो तकदीर में जो खैर और शर लिखा हुआ है उस पर ईमान लाओ, भली चीज आ जाए, खुशी की बात आ जाए सामने तो अल्लाह की तारीफ करो, अगर नुकसान हो जाए, घाटा हो जाए तो सब्र करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन सब्र का फल भी छत को देगा, लेकिन फैसले पर अल्लाह ताला के राजी रहो, हर फिर शिकायत जबान से अदा न करो, अल्लाह की शान में गुस्ताखी मत करो, चीख पुकार वाह वैला मत करो, सब मुसीबत पर सब्र वाजिब, ठीक है, और जब खुशियां मिले तो इतराओ मत, अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी करो। जिन लोगों से अल्लाह ने नेकियां ले ली, माल छीन लिया, ये वो लोग थे जिन्होंने अल्लाह ताला की नेमत को पाकर शुक्रगुजारी नहीं की, और वो लोग थे जिन्होंने तकब्बुर का, इतराहट का मुजाहरा किया। अगर आदमी अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र गुजार रहे, अकबरों गरूर से बाज रहे, तो अल्लाह को क्या पड़ी है कि आपको महरूम कर दे, मजबूर कर दे, मुफलिस और कंगाल कर दे। आप समझे ना, मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम, अल्लाह को क्या पड़ी है कि वो तुमको मोहताज कर दे, तुमको अज़ाब दे, अगर तुम शुक्र गुजार रहे उसके, तो अल्लाह पर ईमान रखते रहे उसके शुक्र गुजार रहे, क्या पड़ी है उसको तो तुमको तंगी में और अज़ाब में मुब्तला करे, अल्लाह तो शाकिरुन अलीम है। बहरहाल, तो तकदीर के भले बुरे पर ईमान लाना है, अगर कोई फायदा मिले तो अल्लाह की शुक्रगुजारी अदा करो, खुशी की खबर मिले तो, और अगर कोई शर सामने आए तो समझो कि अल्लाह ने मुकद्दर किया था, कदरुल्लाह वमा शाअ फअल, कदरुल्लाह वमा शाअ फअल,
कुल्लु ज़ालिका क़द क़द्दरहु अल्लाहु रब्बुना, सबको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे मुकद्दर किया, सब चीज हमारे मुकद्दर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इहरिस अला मा यनफ़ुक वला तहज़, नफा की चीजों को हासिल करने के लिए हरीस बनो, खूब मेहनत खर्च करो। जो आदमी किसी चीज को पाने का हरीस होता है वो उसको पाने के लिए अंथक कोशिश करता, सुस्ती और काहिरी का मुजाहिरा मत करो, और उसके बावजूद भी अंथक कोशिश करने के बावजूद भी अगर कोई चीज न मिले तो ये ना कहो कि काश ऐसा किए होता, काश ऐसा किए होता तो ऐसा हो जाता, ये ऐसा मत कहो, बल्कि कहो कदरुल्लाह, अल्लाह ने यही मुकद्दर किया था, वो हमको मिलने वाला नहीं था, क्योंकि काश काश करोगे तो ये शैतान कम तुम्हारा पैदा करेगा, थोड़ी और मेहनत कर ली होती, थोड़ा और ये चालाकी कर ली होती, थोड़ा और ये हिकमत इख्तियार कर लिए होते तो शायद कामयाब हो जाते। कब तक करते रहोगे काश काश? काम करने से पहले, चीज को हासिल करने से, हासिल करने के लिए अंथक कोशिश करो, उस वक्त सुस्ती काहरी मत करो, ठीक है? क्योंकि जो आदमी किसी चीज को पाने का हरीस होता है वो अपने आप को उस चीज को पाने के लिए खपा देता है, सुस्ती काहरी नहीं करता, और उसके बाद भी अगर नहीं मिला और वो चीज नहीं मिली तो यही तकदीर उसको भरोसा इत्मीनान और तसल्ली देती है कि तुम्हारे मुकद्दर का नहीं था। लेकिन बैठे रहे बैठे रहे बैठे रहे नहीं मिला, कहा हमारे मुकद्दर का नहीं था, कहेगा बिल्कुल आपके मुकद्दर का नहीं था, जिस तरीके से बैठना आपके मुकद्दर में था, बैठना भी आपके मुकद्दर में था और वो चीज बैठने के नतीजे में ना मिलना भी आपके मुकद्दर में था। एक आदमी आया, देहाती, देखिए देखिए नेचर कैसा है, किसी मौलवी के पास आया, वो मौलवी था मुतजली, तकदीर का इनकार करता था, कहा कि मौलवी साहब हमारा गधा गुम हो गया, जरा दुआ कर दी। तो कहा कि या अल्लाह इसका गधा गुम हो गया है, इसके गुम होने का तूने इरादा नहीं किया तो इसको दे दे। कहा बदबख्त, ऐसी खबीर दुआ करता है, गधा गुम हो गया और अल्लाह ने इरादा नहीं किया, अगर चाहे उसके कैसे गुम हो गया तो अल्लाह ताला गधा मेरा वापस कैसे करेगा जिसका उसने इरादा नहीं किया। अगर चोरी बगैर अल्लाह ताला के चाहे हुए हो सकती है, इरादे की हो सकती है, तो शय बगैर इरादे के मिल भी नहीं सकती है। कभी इसके इकरार की अपनी दुआ, अल्लाह की कायनात में कोई चीज बगैर उसके इरादे और मशीयत के होगी? एक पत्ता भी बगैर उसकी मशीयत के नहीं हिलता है। मेरी गधी चोरी होगी बगैर उसके इरादे के, तो जब वो इरादा ही नहीं करेगा तो फिर मिलेगा कैसे, वापस कैसे करेगा हमको? चल अपनी दुआ। देखिए ये हाथी कहता है, कैसे किसी की चीज चोरी हो जाएगी और अल्लाह ने मुकद्दर नहीं किया होगा, बगैर तकदीर के हो गया ऐसा? ये नेचर की आवाज थी जो उस देहाती ने अमर बिन उबैद मुतज़ली को कहा, जितना बड़ा आपके को अल्लाह का तक़ाब समझता था। कुल ज़ालिक क़द क़द्दरहु अल्लाहु रब्बुना, हर चीज को अल्लाह ने हमारे मुकद्दर किया है। मक़ादीरुल उमूर बियदी, तमाम उमूर की तकदीर अल्लाह के हाथ में है, और अल्लाह ताला के क़ज़ा और क़दर के नतीजे पर ही चीजें जाहिर होती है, अच्छी हो या बुरी हो, मीठी हो या कड़वी हो। अल्लाह ने तुमको भी पैदा किया, तुम्हारे अमल को भी पैदा किया, वल्लाहु खलक़कुम वमा तअमलून, तुमको भी पैदा किया, तुम्हारे अमल को भी पैदा किया। अच्छा अमल भी करते हो तो वो अल्लाह ताला ने ही पैदा किया, बुरा अमल करते हो तो बुराई भी अल्लाह ही ने पैदा किया हिकमत से, ताकि तुम्हारी आजमाइश हो। लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, हाथ पांव की ताकत उसी में दी। इसके मुकाबले में एक दूसरा फिरका है, गुमराह फिरका है, जबरी है, जो इंसान को मजबूर मानता है, वो कहता है कि गुनाह करते हैं तो हम गुनाह हम नहीं करते, अल्लाह करता है। माना क्या है? अरे ऐसा कैसे करते? कहते हैं कि हम जो हरकत करते हैं वो हरकत हमारी ऐसी है जैसे पत्ता जो दरख्त से गिर जाए उसको हवा उड़ाए फिर रही है, तो पत्ते की कोई हरकत नहीं, हवा उड़ा रही है। अरे नमाज पढ़ते हो भाई, उठते बैठते उठते बैठते, ये तुम हरकत करते हैं, हम नहीं हरकत करते हैं। ये हमारा हरकत करना और किसी लकवा वाले शख्स का पैरालाइज्ड का हाथ का हमेशा हिलते रहना और हाथ को हमारा हिलाना, कहते दोनों एक ही। अरे बेवकूफ हो क्या, जो तुम कर रहे हो हिला रहे हो, ये तुम्हारे अख्तियार की चीज, ठीक है? और ये जो खुद हिल रहा है ये तुम्हारा इस्तेरारी है, नहीं समझा?
तो ये जबरिया कहते हैं कि हम हिलाने में भी ऐसे ही मजबूर हैं जैसे हाथ ये हिलने में या पैरालाइज हो जाए, तो जिस तरीके से ये मजबूर होकर के हिल रहा है उसी तरीके से आप हिलाने में भी। तो कोई नेकी हम नहीं करते और कोई शर हम नहीं करते, सबकी निस्बत अल्लाह की तरफ जाएगी और इसीलिए हम पर कोई गुनाह नहीं लगेगा। बस अल्लाह पर दिल में ईमान है, कलमा अगर दोबारा से पढ़ लेते तो ये बहुत बड़ी बात है, अमल लगो करते सारा गुनाह और पाप भी जिंदगी में करते फिर भी जन्नत में बन जाएगी। वाह समझ गए, दोनों ही फिरके गुमराह। अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं कि नहीं, अल्लाह ने इंसान को इरादे और अख्तियार वाली मखलूक पैदा किया, अकल अता फरमाई है, फअलहमहा फुजूरहा व तक्वाहा, और दोनों का अंजाम बता दिया है, अच्छे अमल का भी और बुरे अमल का भी, और उसके एतबार से असबाब भी मुकर्रर कर दिया है। तो अगर आप नमाज पढ़ते हैं तो शुक्र है अल्लाह का कि ये आपने इस अमल को किया, अल्लाह ने इसको आपके लिए मुकद्दर किया था और आसान भी फरमाया। अगर कोई चोरी करता है तो समझे उसने किया, लेकिन अल्लाह की तकदीर में लिखा, अल्लाह ने तकदीर में लिखा था कि चोरी करेगा, और उसने चोरी करने पर आपके हाथ पांव में कुवत भी दी, लेकिन किया आपने। लेकिन कोई भी काम उसकी कायनात में उसके चाहे बगैर और उसकी तकदीर में लिखे बगैर नहीं हो सकते। तो इंसान इस तरीके से अगर गौर कीजिए तो इंसान मुखय्यर भी है और मुसय्यर भी, मुखय्यर यानी बाय इख्तियार भी है और मुसय्यर माने मजबूर भी है, आप समझे ना। तो इंसान को अल्लाह ने इरादा और इख्तियार वाली मखलूक पैदा किया, अल्लाह ने अकल दी, सोच समझ की सलाहियत दी, इसे कहते हैं वो मुखय्यर है, और उसका इख्तियार और उसका इरादा और उसकी चाहत अल्लाह की चाहत के ताबे है। अल्लाह ना चाहे और वो चाहे हो जाए ऐसा नहीं हो सकता, वह मत चाहो ना इल्ला यशा अल्लाह, जब तक अल्लाह ना चाहे कोई चीज हो नहीं सकती, इस एतबार से वो मजबूर भी है, तो मुखय्यर भी है एक तरह से मुसय्यर भी है। ये भी नहीं कह सकते कि वो बिल पावर रखता है, और ये भी नहीं कहेंगे कि वो बिल्कुल मजबूर महज है, दरख्त से झड़े हुए पत्ते की मानिंद है जो उड़ता है और उसका कोई अपना इरादा और इख्तियार नहीं होता। तकदीर क्या है, एक गायबी चीज है जैसा मैंने बताया, एक सिर्री चीज है। कैसे हमको पता चलता है हमारे इस गायब पर हम मुत्तला कैसे होते हैं, तकदीर के फैसलों पर हम मुत्तला कैसे होते हैं, दो तरीके से। जब वो चीज वजूद में आ जाती है तब हम मुत्तला होते हैं। आज जब हमने असर की नमाज पढ़ ली और आप दर्श में बैठ गए, आपका इरादा था कि नहीं था वो नहीं मुझे पता, लेकिन जब आप आए नमाज पढ़ी असर की, देखा दर्श हो रहा है, आप बैठ गए, तो समझ में आपको आया कि आज की तारीख में आज के इस वक्त में अल्लाह ने मेरे मुकद्दर में लिखा था कि मेरा फला बंदा फला मस्जिद में नमाज पढ़ेगा और वहां के दर्श में चुनी हुई होगा। ये यहां आने से पहले आप नहीं जानते थे, इरादा भी था कि अगर यहां आकर के नमाज पढ़ेंगे मस्जिद तक्वा में तो हो सकता है कि आपको कोई मजबूरी हो जाती, आप कहीं और निकल जाते, लेकिन जब आप यहाँ आ गए नमाज यहाँ अदा की दर्श में शरीक हुए, तो अब वो जो तकदीर अल्लाह ने आसमान और जमीन की तारीख से 50,000 साल पहले आपके लिए आज की तारीख के लिए लिखा था, आज के इस वक्त के लिए उसका इल्म आपको अब हुआ। और इसी तरीके से जब अल्लाह और उसका रसूल खबर दे किसी गैबी अमर की जो बाद में होने वाला है, याजूज आएगा, माजूज निकलेगा, याजूज माजूज निकलेगा, दज्जाल आएगा, हजरत महदी अलैहिस्सलाम होंगे, जानवर निकलेगा, ऐसा होगा और वैसा होगा, ये चूंकि सादिकुल मस्दूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें मालूम है, तो हम समझ रहे हैं कि अल्लाह ताला ने दज्जाल के निकलने को भी मुकद्दर किया है और उसके कज़ा और कदर का फैसला है और वो होगा। एग्जैक्टली हमें टाइम मालूम नहीं है, लेकिन ये मालूम है कि अल्लाह के उस तकदीर में, उस लौहे महफूज के अंदर ये फैसले भी हैं जिनकी खबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दी। आप समझ गए। अब एक आखिरी बात जो हमेशा लोग बताते रहते हैं, वो बताते हैं कि तकदीर के मरातिब क्या है, चार मरातिब हैं, जिनको आदमी समझता है तो तकदीर का समझना आसान होता है कि तकदीर क्या है। अरे तकदीर वही है जिसको करने के बाद हम जानते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन चूंकि अजल से और उसका इल्म अजली है और अबदी है, अजल से लेकर अब तक का इल्म है, जिसकी कोई इब्तिदा नहीं, जिसकी कोई इंतहा नहीं, हर चीज का इल्म है, अहाता बिकुल्ली शैइन इल्मा, हर चीज को उसने इहाते में रखा है, हर चीज का इल्म है,
तो कब हम क्या करेंगे उसका इल्म अल्लाह रब्बुल आलमीन को अदल से, आप समझे? इसलिए ताज्जुब की बात है तो अल्लाह के इल्म पर यकीन रखना है कि अल्लाह का इल्म है अज़ली, कायनात की हर चीज को क़ब्ल वुकूहा उसके होने से पहले जानता है, जो कुछ के उसने जाना उसने उसको लोहे महफूज में लिख दिया। अल्लाह ने कलम को पैदा किया कहा कि उक्तुब काज़माज़ा, तो क्या लिखूंगा, उक्तुब मकादीर अल-क़लाम, मखलूक की तकदीरें लिख दो, बस वो कलम साहब की तकदीर क़यामत तक की लिख गया, आप समझ गए ना, उसके बाद तक की तकदीर लिख गया। तो इल्म और किताबत, अल्लाह का इल्म अज़ली और लोहे महफूज में उसकी किताबत। तीसरी चीज मशीयत, क्योंकि बगैर अल्लाह के चाहे हुए कोई चीज उसकी कायनात में नहीं हो सकता। अरे आप कहते हैं हमारा ये स्टेट है, यहाँ एक पत्ता भी मेरे ऑर्डर के द्वारा नहीं गिरेगा, आप ऐसा बोलते हैं? सचिव चेजाए की अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कायनात के जर्रे जर्रे का मालिक है, उसकी कायनात में कुछ हो जाए और उसको पता ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? तो बगैर उसकी मशीयत के कुछ नहीं हो सकता, बगैर उसके इरादे के कुछ नहीं हो सकता। और चौथी बात यह है कि नेकी हो कि बदी हो, हर चीज का खालिक अल्लाह है। अल्लाह ने खैर भी पैदा किया है, उसके साथ साथ शर भी पैदा किया है, आप समझ रहे हैं, ताकि वो देखे कि बंदा खैर की राय तैयार करता है कि शर की राय तैयार करता है। तो अगर इन चार बातों पर ईमान है आपका कि अल्लाह ताला का इल्म अज़ली हर चीज को पहले से जान रहा है, और जिसको अल्लाह ताला जान रहा है उसको उसने लोहे महफूज में लिखा है, और कायनात में कोई चीज उसके चाहे बगैर नहीं हो सकती, और अल्लाह ने हर खैर और शर को पैदा किया, अल्लाह खलकुकुम वमा तअमलून, तो तकदीर की बुद्धि से लुट जाएगी, यही तकदीर। अब किसी की कोई तकदीर उसको मालूम नहीं है, बस मालूम कब होती है जब वो चीज हम करते हैं तब हो चुकी है, तो ये तकदीर। इस पर ईमान लाने का सबसे बड़ा फायदा यही है जैसा कि मैंने कहा, लकैला तहज़नु अला मा फातक वला तफ़रहु बिमा आताक, ताकि अगर कोई हुज़्न व मलाल हो तो हैरान मत हो, सोचो कि अल्लाह ने मेरे को कदर किया था, हम इससे बच नहीं सकते थे, और अगर खुशी मिले तो समझो कि अल्लाह ने भी इसको मेरे को कदर किया था, इतराव मत लाओ, तकब्बुर मत करो, बड़ा फायदा है तकदीर पर ईमान करने, और अल्लाह ताला की रुबूबियत पर उसके कुदरत कामिले पर यकीन होता है कि वो कैसा कादिर मुतलक है कि अजल से लेकर के अबद तक के हालात उसके सामने हैं। अच्छा, जो तकदीर अल्लाह ने लोहे महफूज में लिखी है याद रखिए वो कभी मिटती नहीं है, उसमें कभी कोई तब्दीली नहीं आती है। हदीस में आया है जफ़तिल अक़लाम जफ़र क़ल्ब तुवियतिस सुहुफ़ में जफ़तिल अक़लाम व तुवियतिस सुहुफ़, रोशनाई खुश्क हो गई, सहीफे लिख दिए गए, मामला खत्म, समझा? तो उसमें कोई तब्दीली लोहे महफूज के फैसले में नहीं आती। तब जो कुरान में लिखा था यमहुल्लाहु मा यशा व युस्बित, अल्लाह जो चाहता है मिटाता है, जो चाहता है बाकी रखता है, इसका मतलब क्या? शरीयत के कवानीन मुराद, हमारी और आपकी तकदीर नहीं, शरीयत के कवानीन, अल्लाह शरीयत के कानून को हालात के मुताबिक बदलता रहता है, लेकिन अब मैं अब नहीं बदलेगा क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद शरीयत मुकम्मल हो चुकी है, अब आप कुछ इजाफा नहीं कर सकते, कुछ उसको घटा नहीं सकते, ये मतलब है। या हो सकता है कि कुछ चीजें जो फरिश्तों के इल्म में दे रखी हैं वो बदलती होगी, लोहे महफूज की चीज नहीं बदलती, और यही माना है ला यरुद्दु कदा इल्ला तो क्या है वो कि कदा तकदीर को बदलती है, ला यरुद्दु कदर इल्ला दुआ, ला यरुद्दु कदर इल्ला दुआ, तकदीर को दुआ बदलती है, का मतलब यह है कि लोहे महफूज की लिखी हुई तकदीर नहीं बदलेगी दुआ से, कुछ चीजों को अल्लाह ने कंडीशनल बनाया है, उसके लिए सबब बनाया है कि बंदा जब दुआ करेगा क्रिया जारी करेगा तो उसको ये चीज दी जाएगी, तो अल्लाह ताला खालिकुल असबाब वल मुसब्बबात है, तो आप सबब इख्तियार कीजिएगा तो शय हासिल होगी। तो ये मफहूम है कि कुछ चीजों को अल्लाह ताला ने सबब के साथ मुकय्यद किया है, समझा कि नहीं, जैसे कि उम्र में इजाफा होने के लिए वला यजिद उम्र सिलत रहीम और कमा काल, सिला रहमी करोगे तो उम्र में इजाफा होगा, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करोगे तो उम्र में इजाफा होगा, ये सबब हुआ उम्र में इजाफे का, समझ रहे हैं? जिस तरीके से मेहनत करना सबब हुआ आपके इम्तिहान में कामयाब होने का, तो उसी तरीके से दुआ अल्लाह ने सबब बनाई है कुछ चीजों के, कुछ आरजुओं के पूरा होने का,
तो ये नहीं कहना चाहिए कि तकदीर बदलती है दुआओं के असर से। तो तकदीर दो है, एक तकदीर मुबरम है, एक गैर मुबरम। वो तकदीर मुबरम जो अनचेंजेबल है, वो तकदीर वो है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लोहे महफूज में लिखी है, और वो तकदीर की बातें जो अल्लाह ने फरिश्तों के हवाले की हुई है, जो साल में अल्लाह ताला फैसला उनके हवाले करता है, या तकदीर की वो चीजें जिनको अल्लाह ताला ने कंडीशनली लिखा है, सबब के साथ जोड़ा है, तो जब आप उस सबब को पूरा करेंगे तो वो चीज आपके सामने हासिल होगी। चलिए चुनाचे कहते अरे वकुल शैइन क़ब्ल कौनिही फजर अला क़द्री, अल्लाह ताला हर चीज को उसके होने से पहले जान रहा था, लिहाजा उसके उसी तकदीर के हिसाब से शय जारी हो रही है। किसी बंदे का कोई कौल कोई अमल उस वक्त तक सबब नहीं हो सकता, साबित नहीं हो सकता, मगर वही जो अल्लाह ताला ने उसके हक में कज़ा किया हो, फैसला किया हो, और इल्मे साबित की बुनियाद पर अल्लाह ने लिखा हो, जो बोल रहे हैं ये बोलना अल्लाह ताला ने हमारे मुकद्दर किया और फैसला किया था, जिसके नतीजे में ये हो रहा है। अला यअलमु मन खलक़ वहुवल लतीफुल खबीर, उसके बाद फरमाया युदिल्लु मन यशा, जिसको अल्लाह चाहता है गुमराह कर देता है, रुस्वा कर देता है, अल से जिसको चाहता है गुमराह करके रुस्वा कर देता, ये उसका आदर है। आप कहिएगा कि जिसको चाहता है रुस्वा कर देता है, तो रुस्वा होने वाले गुमराह होने वाले का क्या कसूर हुआ? तो अल्लाह ने चाहा, चाहने का मतलब हिकमत, अल्लाह की चाहत में हिकमत है। अल्लाह जान रहा है कि इस पर कितनी भी मेहनत सब करने वाला करेगा, ये कभी भी हिदायत पर नहीं आएगा, इसलिए ये वक्त कि वो ये जानता है कि ये आदमी हिदायत कबूल करने के लायक नहीं है, इसलिए उसको दे रहा। वो ये जानता है कि इसको एक मतलब रुपया पैसा दिया, मिसाल के तौर पर मालदार बनाया, अय्याशी करके इसने खत्म कर दिया, फिर रोया गिर गिराया, फिर रोया गिर गिराया, अल्लाह ताला ने फिर दिया, फिर अय्याशी करके खत्म हो गया। अरे कितना भी समझा नहीं समझता है, इसकी चाल से अल्लाह वाकिफ है, जिसने पैदा किया है वो ना जानेगा, अपनी मखलूक को अल्लाह ने लिख दिया कि ये कभी मालदार होगा ही नहीं, जिंदगी में भीख मांग के खाएगा, नहीं समझे? तो ये भीख मांगवा रहा है नहीं वो आपको, वो आपकी चाल से जान रहा है कि आपको आपको भीख ही मांगने में दिलचस्पी है, नहीं आप समझ रहे हैं? वाह, तो ये अल्लाह का आदल है, ये जुर्म नहीं है उसका, या जबरदस्ती उसने भीख आप पर थोपा नहीं है, वो आपके नेचर को जानता है, वो आपका खालिक है। अल्लाह यअलमु मन खलक, क्या वही नहीं जानेगा जिसने अपने बंदे को पैदा किया? अल्लाह, तो अगर किसी को रुस्वा करता है तो ये उसमें उसका अदल है। एक दफा माफ किया, दो दफा माफ किया, बार बार बदकारी करोगे बदकारी करोगे तुम पर रुस्वा करेगा दुनिया के सामने, समझा? उस आदमी का पोर खोल देगा, उस मौलवी का अल्लाह पोर खोल देगा, नंगा कर देगा उसको, क्योंकि अल्लाह जालिम है, यकीनन ये उसका इंसाफ, वो जानता है कि तुम अपनी हरकतों से बाज आने वाले नहीं, अल्लाह का अदल हुआ कि नहीं हुआ, वो नहीं। और अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी को हिदायत देता है, ऐसे ही कुछ नसीब बंदों में अल्लाह हम लोगों को बनाए कि हमारे मुताबिक अल्लाह को ये इल्म पहले से हो कि ये बंदा हिदायत की बात मानेगा, हिदायत को कबूल करेगा, तो ये जो अल्लाह ताला की तौफीक से हम हिदायत की राह पर हैं और हिदायत के काम कर रहे हैं, ये अल्लाह का फजल है हमारे साथ। हमारा कोई फजल अल्लाह पर नहीं है, हमारा एहसान अल्लाह पर नहीं है, अल्लाह का एहसान है कि उसने हमारे हक में खैर को मुकद्दर फरमाया है और खैर के कामों को हमारे लिए आसान किया। और जिसके लिए अल्लाह ने जिसको जिस काम के लिए भैया अल्लाह ने पैदा किया है, उस काम को अल्लाह ने उसके लिए आसान किया है। कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम से कि तुम में कि हर शख्स का ठिकाना लिखा हुआ है जन्नत में है कि जहन्नम, तो सहाबा ने कहा कि या रसूल अल्लाह फकीम अल अमल, तो अमल करके क्या होगा? कहा नहीं, ये अमल अमल करो, फकुल्लु मुयस्सरु लिमा खुलिक ला, हर शख्स के लिए वो काम आसान कर दिया गया है जिसके लिए वो पैदा किया गया। तो ये भी बहुत अच्छी अलामत हो गई कि अगर आप देखिए कि दिल में नेकी से मोहब्बत है, नेकी की तरफ रगबत है, बुराई से नफरत है, तो समझिए कि इंशाअल्लाह ताला आप जन्नत की राह पर लगेंगे। और अगर लाख लोग लाना चाहे जन्नत नेकी के रास्ते पर और भाग रहे हैं और बुराइयों से आपको शदीद मोहब्बत है, तो ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला ने आपको जहन्नम के लिए पैदा किया, और इसीलिए जहन्नम का काम आपके लिए आसान है, क्योंकि वो जान रहा है कि तुम अपनी तबीयत की शरारत की वजह से माफी करने में दिलचस्पी रखते हो, गुण करने में तुमको नेकी करने में कोई दिलचस्पी नहीं, तो कौन बदबख्त है कौन नेकबख्त है, ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने इल्मे अज़ली की बुनियाद पर जानता है। तआला अल्लाह अय्युकुम फी मुल्किही मा ला युरीद, वो जो मुतज़िला कहते हैं जो तकदीर का इंकार करते हैं, नुफातुल क़द्रिय क़द्र, तकदीर के
क्या इनकार करने वाली जिसको कदरिया कहते हैं मुतजिला, अल्लाह ताला जो कहते हैं कि मुल्क में अल्लाह ताला की कुछ भी नहीं होता, वही होता जो हम करते हैं, तो कहा कि अल्लाह ताला इस बात से बहुत बुलंद है, पाक है कि उसके मुल्क में वो चीज हो जो जिसका वो इरादा न करे। कहता है ना वो कैसा बगैर अल्लाह के इरादे की चीज होती है। हम जो करते हैं बंदा खुद अपने अफाल का खालिक है। या किसी शख्स को अल्लाह ताला से बेनियाजी हो, अल्लाह की हमको हाजत और जरूरत नहीं है, हम अपना काम खुद कर लेंगे, बिल्कुल गलत। हर चीज का वही खालिक है, खैर हो के शर, वही रब्बुल इबाद है, बंदे का रब भी है और बंदों के अच्छे और बुरे अमल का भी वही खालिक है। बंदे जो हरकत करते हैं, बंदे जो हरकत करते हैं इख्तियारी, जो हिला रहे हैं अपने हाथ को, और वो इस्तिरारी जो लकवा होने की वजह से हाथ हिल रहा है, दोनों अल्लाह ही रब्बुल आलमीन के तकदीर के नतीजे में है। मगर इस हाथ में अल्लाह ने ताकत देकर के हिलवाया तुमसे, और इसके अंदर ताकत सर्व करके इसको हिला रहा है। ये घड़ी के पेंडुलम की तरह ही नहीं, ऐसा ना समझो कि ये हाथ जिसको हिला रहे और मार रहे हो, करो कि ये हाथ भी हमारे इरादे से नहीं हिला, ये तो अल्लाह ने इसको हिला के किसी को पिटवा दिया, मेरा कोई इसको सुर नहीं हुआ। ऐसी बेहूदगी की बातें ना करो जैसा कि ये जहमिया कहते हैं, जबरिया कहते हैं, जो इंसान को मजबूरे मौत मारते हैं। तो अल्लाह ताला ने इंसान की हरकतों को भी मुकद्दर किया है और उसकी मौत को भी मुकद्दर किया है।